एक बार एक हरे तोते और एक सफेद कबूतर की दोस्ती हो गई। दोनों रोज बगीचे में मिलते, बातें करते और साथ साथ उड़ते। तोता बहुत चंचल था, हमेशा हंसी मजाक करता, जबकि कबूतर शांत और समझदार था। एक दिन बगीचे में बच्चे दाना डालने आए। तोता लालच में जल्दी जल्दी दाना खाने लगा, लेकिन फंसकर जाल में फंस गया। कबूतर ने यह देखा तो तुरंत उड़कर बच्चों का ध्यान दूसरी ओर खींचा और अपने पंखों से जाल को ढीला कर दिया। तोता आजाद हो गया। उसने कबूतर को गले लगाकर कहा, सच्चा दोस्त वही है जो मुश्किल समय में साथ खड़ा हो। तब से दोनों ने हमेशा मिलकर रहना सीखा। अगर आप अपने मम्मी पापा से बहुत प्यार करते हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।